आरओ सिस्टम में लगा हुआ पंप गड़गड़ की आवाज़ क्यों करने लगता है कुछ टाइम बाद। तो चलिए आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे होंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड, इस पंप में स्टार स्क्रू लगे हुए हैं, जैसे 4 पैल के नहीं है। इसके लिए या तो स्टार स्क्रू ड्राइवर चाहिए या इस टाइप की एक बिट चाहिए और ऐसा एक गोटी चाहिए। उसको लगाकर हम इसको खोल सकते हैं आराम से। तो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये इस तरीके से देखिए। पंप को खोलने का सबसे अच्छा तरीका यही है कि सबसे पहले हेड के सारे स्क्रू खोलते हैं। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि इसमें प्रॉब्लम क्या है। आप लोग वीडियो में बने रहें, एंड तक वीडियो को देखें तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। मैं इसके सारे पार्ट्स के नाम भी आपको बताऊंगा कि इसको टेक्निकल नाम इसके पार्ट्स का क्या क्या होता है। तो मैं इसके हेड को खोल लेता हूं। ये इसमें 6 स्क्रू होते हैं, किसी में 8 होते हैं, अलग अलग होते हैं, वैसे ज़्यादातर 6 ही होते हैं। तो ये सारे स्क्रू निकाल दें इसके, इस तरीके से 6 के 6 स्क्रू निकाल देंगे। इसके लिए स्टार बिट चाहिए या आपको स्टार वाला स्क्रू ड्राइवर आता है वो चाहिए, ठीक है। उससे इसको आसानी से खोला जा सकता है। इसमें एलन की या तो स्टार वाली लगेगी, ये नॉर्मल mm और इंच की एलन की नहीं लगेगी। तो मैंने इसका हेड खोल दिया है। अब ये जो ऊपर इसका कैप है, इसको बिग हाउसिंग बोलते हैं, टेक्निकल नाम। ये देखिए, इसका जो NRV होती है, ये जो निकाल रहा हूँ मैं, इसको वॉल्व हाउसिंग बोलते हैं, मगर कोई जाली भी बोलता है और कोई कुछ बोलता है, कोई कुछ बोलता है। वैसे इसका नाम वाल्व हाउसिंग है। इसमें वॉल्व लगे होते हैं NRV। तो इसको निकालने के लिए इसमें पेचकस वगैरह कुछ ना डालें, इस तरीके से तीनों साइड से हिला हिला के उसको निकालें। ये देखिए, ये एक NRV इसकी टूट गई है चलते चलते। इसका प्रेशर भी चला गया था और ये आवाज़ भी कर रहा था। ये पंप मैंने अपने RO में से ही निकाला है, जिसकी वीडियो मैंने इस पर डाली हुई है। ये वाली NRV भी कट चुकी है लगभग। तो वो RO की अगर आपको वीडियो देखनी है तो उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूँगा, डिस्क्रिप्शन में भी दे दूँगा, तो आप जाके देख सकते हैं। तो ये इसका बड़ी NRV है और यहाँ पर ओरिंग है। इसके बीच में भी अगर गैप आ जाता है कुछ टाइम बाद तो भी ये प्रेशर नहीं बनाता है। तो चलिए अब इसके बाद इसका ये पिस्टन बोलते हैं इसको, ये जो ब्लैक ब्लैक लगे हुए हैं ये पिस्टन है इसका टेक्निकल नाम। वैसे लोग इसको बटन कुछ और कुछ बोलते हैं, जो उनको अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से ठीक लगता है। और जो नीचे जिस पे ये लगे हुए हैं इसको डायफ्राम बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसके बाद इसको खोलेंगे। किस तरीके से पंप खोलना है अच्छी तरीके से, जो पंप में कोई दिक्कत ना हो, कोई गड़बड़ ना हो। तो जैसे मैं खोल रहा हूँ स्टेप बाय स्टेप, ऐसे ही आप लोग प्रेस खोलें इसको। ये मैंने इसके तीनों पिस्टन के बटन खोल लिए। अब ये डायफ्राम है, ये तो ठीक है। और इसको बोलते हैं होल्डर, ड्राइवर होल्डर, और ये है ड्राइवर इसका। ये 3 जो है ना इसमें, इसको बोलते हैं ड्राइवर। तो इसको निकालने के लिए 2 पेचकस चाहिए हमको, स्क्रू ड्राइवर। ऐसे दोनों साइड से लगाएंगे और आराम से निकाल देंगे। देखो इसकी इसको बोलते हैं एसेंट्रिक। एसेंट्रिक इसकी लूज़ हो गई है बेयरिंग में, तो ये बेयरिंग के बिना ही निकल गया, बेयरिंग बाहर निकल गया, एसेंट्रिक उसी में रह गई। ये सब इसको भी निकालने के लिए हमको 2 माइनस के पेचकस चाहिए, इस तरीके से। और ऐसे आमने सामने दोनों साइड से लगाएंगे आराम से और इसको ऐसे करके निकाल देंगे। अगर ये उसमें से नहीं निकलती तो पूरा ड्राइवर साथ में निकलता है इस तरीके से, अगर लूज़ नहीं होती। उसके बाद हम इसको मोटर को खोलेंगे। तो वीडियो में बने रहें। अभी तक इसमें क्यों आवाज़ आती है उसका प्रॉब्लम मैंने बताया नहीं है, ना ही आपको
दिखाया है। जो निकलेगा मैं तभी आपको दिखाऊंगा कि कहाँ से होता है, तो आप वीडियो में बने रहें पूरा एंड तक। तो मैं इसका मोटर के स्क्रू अब खोल लेता हूँ। कुछ लोग होते हैं पहले ही मोटर के स्क्रू खोलते हैं, वो नहीं करें, वो ठीक नहीं है। सही तरीका यही है। ये मैंने इसका स्टड स्क्रू निकाल दिया, इसको स्टड स्क्रू बोलते हैं। ये नट है, ये देखिए। इसको आप सबसे पहले जो है ना बैक कवर इसको बोलते हैं, इसको बैक कवर को निकाल लेंगे। वही माइनस के पेचकस से इसको ठोक पीट नहीं करनी है, ऐसे करके थोड़ा थोड़ा दोनों साइड से, चारों साइड से निकाल के ऐसे हिलाएंगे और करेंगे तो निकल जाएगा। ये देखिए। तो दोस्तों इसका एक कार्बन भी टूट गया है, ये वाला, ये निकालते समय टूटा है। ये मैं बताऊंगा आपको कि क्यों टूटा है। और अब इसका ये निकाल लेते हैं। ये फ्रंट कवर और आर्मेचर है, इसका पाइप हो गया, उसमें मैग्नेट लगी हुई है। ये आर्मेचर है, ये देखिए। ये बेरिंग तो घूम रहा है मगर ये आवाज़ क्यों करता है, अब वो रिवील होगा, तो आप लोग ध्यान से देखें। और वीडियो अगर पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें ज़्यादा से ज़्यादा, और कमेंट करें। पंप के बारे में कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन हो, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपको जवाब दूंगा। तो इसके ये जो स्क्रू लगे रहते हैं बेरिंग को रोकने के लिए, इसको खोल लेते हैं। अब देखिए असली चीज़ अब आएगी आपके सामने। ये देखिए, ये जो है ना प्लास्टिक का फ्रंट कवर होता है, तो कुछ टाइम बाद ये गर्म होके हिल हिल के लूज हो जाता है बेरिंग। कितना भी ऊपर से स्क्रू लगा रहे वो, मगर उससे कुछ होता नहीं है। ये इसी वजह से ये आवाज़ करने लगता है। ये बिल्कुल लूज़ हो गया है, ये देखिए। क्योंकि ये प्लास्टिक का है तो थोड़ा बहुत दब जाता है कुछ टाइम बाद। और ये देखिए इसका ड्राइवर है, इसमें भी बेरिंग लूज़ हो गया है। मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, निकाल के दिखाता हूँ हाथ से। इस तरीके से नहीं होना चाहिए, बेरिंग टाइट होना चाहिए। तो प्लास्टिक वाला फ्रंट कवर और ड्राइवर में ये प्रॉब्लम अक्सर होती है। और इसको सही कैसे करना है, यही सब पार्ट्स को मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि वीडियो ये बड़ा हो चुका है, इसलिए अभी मैं इसको बना नहीं सकता। ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा तो आप लोग देखेंगे नहीं। ये देखिए एसेंट्रिक भी इसका लूज़ ही है। ये देखिए बेरिंग बाहर आ गया थोड़ा। अब देखिए हाथ से निकालने से ये बेरिंग भी बाहर आ गया। ये भी सब बेरिंग में जंग लग चुकी है, मॉइस्चर की वजह से जंग लगी है, लीक नहीं हुआ है ये पंप। ये देखिए ये बिल्कुल हाथ से ऐसे ही इजी चला जा रहा है, यानी लूज़ है। ऐसा नहीं होना चाहिए, थोड़ा टाइट होना चाहिए। अभी इसको सही कैसे करना है, रिपेयर कैसे करना है, अच्छी तरीके से स्टेप बाय स्टेप मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा। तो चलिए मिलता हूं अपने अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।